खेल रहे ओ होली खेल रहे, हाँ हाँ होली खेल रहे बांके बिहारी, आज रंग बरस रहा। ओ होली खेल रहे बांके बिहारी, आज रंग बरस रहा। और झूम रही दुनिया सारी, आज रंग बरस रहा। होली खेल रहे ओ होली खेल रहे, होली होली खेल रहे बांके बिहारी, आज रंग बरस रहा। होली है। ओम शांति। होली का पर्व आ गया है। आप सभी को, ब्रह्मावत्सों को और संसार के सभी भाई बहनों को होली पर बहुत बहुत मुबारक हो। सचमुच भारत कितना सुंदर देश है, जिसमें हम बार बार भिन्न भिन्न त्योहार मनाते हैं, खुशियों में झूमते हैं, दूसरों को खुशियां प्रदान करते हैं। देखिए, होली में तो बहुत पहले से होली के गीत गाए जाते रहते हैं। गांव-गांव में खुशियों के स्वरूप दिखाने के लिए ढोल बजाए जाते हैं, लोग इकट्ठे होते हैं, बहुत प्यार रहता है। दूसरे दिन रंग डाला जाता है, फिर शाम को आपस में मिलन होता है, मिठाइयाँ खिलाई जाती हैं, वो भी प्रेम का इजहार है एक दूसरे के लिए। सचमुच ये त्योहार हमारी महान कल्चर को प्रदर्शित करते हैं। हमारा देश एक ऐसा देश है जिसमें आचार्यों ने, ऋषि मुनियों ने ऐसी परंपराएं शुरू की, जिसमें मनुष्य अपने दुखों को भूलकर कुछ समय के लिए भी प्रसन्न रहे, सुखी हो जाए, सब कुछ भूल जाए, पास्ट को भूलकर एक दूसरे से प्यार से व्यवहार करना सीख ले। होली में बहुत सारी चीजें जलाते हैं, आप सब जानते हैं। मैं आप सभी को कहूँगा कि अपने जीवन की कोई एक बुराई आज जला दें होली में। होली जलती देखें तो उसको भी फेंक देना। कौन सी बुराई? जो हमें कष्ट देती हो, जो हमारे व्यवहार से दूसरों को परेशान करती हो, जिससे हमारा सफलता का मार्ग अवरुद्ध हो गया हो, जिससे दूसरों को भी हमारे साथ रहना भारी पड़ रहा हो। बहुत सारी चीजें हैं। आप आज अपने पर दृष्टि डालें। मुझे सदा खुशियों में रहना है और दूसरों को भी खुशी में रहने देना है। लोग तो कहते हैं जियो और जीने दो, मैं आज कहूँगा खुश रहो और दूसरों को खुश रहने दो। तो ऐसा कोई संस्कार, जैसे बहुत सोचने की आदत, जैसे बुरा बोलने की आदत, जैसे बहुत फीलिंग में आने की आदत, जैसे बहुत सेंसिटिव नेचर, जैसे दूसरों पर कटाक्ष करने की आदत, दूसरों को आगे बढ़ता देख जेलस होने की आदत, ऐसी आप चेक कर लें। क्रोध आता हो, आवेश में रहते हो आप, छोटी छोटी बातों में आप तनावग्रस्त हो जाते हो, तो कोई एक चीज आज डाल देना होली में और अपने जीवन को सदा के लिए सुखी, शांत में, प्रेम से भरपूर, खुशियों से भरपूर बनाना, ताकि सफलता आपके चरण चूमती रहे। सफलता के यही आधार हैं, केवल क्वालिफिकेशन नहीं, केवल डिग्री नहीं। रंग डालेंगे, भगवान ने हमें आकर सद्ज्ञान दिया है, अपने संग का रंग हमें लगाया है। मुझे आपको ये संदेश देते अति हर्ष हो रहा है। भगवान आकर अपना दिव्य कार्य कर रहे हैं, हम सब पर ज्ञान का रंग डाल रहे हैं, पवित्रता का रंग डाल रहे हैं, अपनी शक्तियों की पिचकारी डाल रहे हैं, हमें निर्बल से शक्तियाँ बना रहे हैं, बहुत शक्तिशाली बना रहे हैं।
हम भी एक दूसरे पर ऐसा ही रंग क्यों न डालें, एक दूसरे पर प्रेम की दृष्टि डालें। आपकी नजर से प्रेम का रंग पड़ जाएगा। अपने सुंदर गुणों से युक्त जीवन से दूसरों को गुणवान बनाएं तो गुणों का रंग दूसरों पर चढ़ जाएगा। ये ऐसा रंग होगा जो कभी उतरेगा नहीं। ऐसे ही प्यार से मीठे बोल बोले, प्यार के रंग डालें, प्यार के वाइब्रेशंस दूसरों को दें, ताकि दूसरे लोग जो चिंताओं की अग्नि में जल रहे हैं, भय की अग्नि में जल रहे हैं, तनाव की अग्नि में जल रहे हैं, उनका चित्त कुछ समय के लिए भी शीतल हो जाए। मिठाई तो आप खूब खाएंगे, रोज खाते हैं, आज एक दूसरे से खाएंगे। आज खुद नहीं खाएंगे, हम दूसरों को खिलाएंगे और दूसरे हमें खिलाएंगे। तो आज से सदा के लिए अपने मुख को मीठा कर दें, अर्थात मुख से ऐसे बोल निकालें जो दूसरे लोग सुनकर अपने चित्त को आनंदित महसूस करें। ऐसे बोल न निकालें जो हमारे बोल किसी की खुशी को छीन लें, जो हमारे बोल किसी के उमंग उत्साह को नष्ट कर दें, जो हमारे बोल किसी को निराश कर दें। बल्कि हमारे बोल ऐसे हों कि निराश आत्माओं में, जिनके दीपक बुझ गए हों, उनके दीपकों में फिर से आशाओं का घृत पड़ जाए। तो आज अपने बोल को मीठा करने का सुंदर संकल्प ले लें। होली का एक सुंदर अर्थ है, होली इंग्लिश का शब्द ही है पवित्रता। होली का एक दूसरा हिंदी अर्थ है जो हो लिया वो हो लिया। तो आज इन दो शब्दों को भी हम अर्थ स्वरूप से अपने जीवन में उतारें, अपने जीवन को पवित्र करें। भगवान का भी आदेश है हमको, बी प्योर एंड बी योगी। हम अपने विचारों को, अपने संस्कारों को, अपने कर्म को पवित्र करें, भगवान से पवित्रता का वरदान ले ले, तो हमारा जीवन सुख शांति से भर जाएगा। क्योंकि दुख और अशांति अपवित्रता की ही देन है। पवित्रता सुख शांति की जननी है। जहाँ पवित्रता होती है, ये सुख शांति रूपी बच्चे स्वतः ही गोद में आ जाते हैं। होली, जो कुछ हो चुका है वो हो चुका। पास्ट हर एक का बहुत लंबा है। पास्ट की बुरी बातें हर एक के मानस पटल पर छाई रहती हैं। कई लोग पास्ट के चिंतन से वर्तमान को भी दुखी रखते हैं। कई लोग पास्ट की कड़वाहट से वर्तमान को भी कड़वा बनाए रखते हैं। आज हम होली के पर्व पर संकल्प कर लें, जो कुछ हो लिया, फुल स्टॉप। आज से नया चिंतन, नया व्यवहार, नई दृष्टि और नई भावनाओं का हम सृजन करें अपने अंतर चित्त में, तो हमारा वर्तमान भी सुंदर होता जाएगा और भविष्य भी बहुत उज्जवल हो जाएगा। तो मुझे पूर्ण विश्वास है आप सब आज से पास्ट को पास्ट कर देंगे। आप जब एक दूसरे से मिलें, बहुत खुशियां मनाएं, डांस भी होता है, रंग बिरंगे सॉन्ग भी रचे जाते हैं। तो एक दूसरे को जब देखें तो न तो उनके अवगुणों को देखना, न पास्ट में उसने आपसे कुछ कहा हो, कोई बुरा व्यवहार किया हो, न उस दृष्टि से उसको देखना। देखिए, हमारे वाइब्रेशंस को दूसरे लोग तत्काल ग्रहण कर लेते हैं। एक माँ अपने बच्चे को यदि प्यार की नज़र से देखती है तो बच्चा हंसने लगता है, खिलखिलाकर गोद में आ जाता है। और वही यदि क्रोध की नज़र से देखे तो बच्चा डरता है, दूर भागने लगता है। हम भी एक दूसरे को इस दृष्टि से देखें कि सभी आत्माएं हैं, अच्छी आत्माएं हैं। जितनी अच्छाई हम दूसरों की देखेंगे, हमारे अंदर अच्छाई बढ़ती जाएगी। होली एक चीज का और यादगार है, जैसे हिरण्यकश्यप की कहानी है ना, उसकी जो बहन थी वो प्रहलाद को गोद में लेकर बैठ गई थी, क्योंकि उसको न जलने का वरदान था। इसकी यादगार में भी ये मनाया जाता है। हम भी आज से ये मान लें कि हम आत्माएं हैं। आत्मा जलती नहीं है, जलता तो देह है। तो होली जलाने के साथ जो बॉडी कॉन्शियसनेस है, जो देह का भान है, जो देह के भान से उत्पन्न विकार हैं, अहंकार है, क्रोध है, आज उनको भी हम जला दें। और मैं आत्मा
परम पवित्र हूँ, मैं बहुत शक्तिशाली हूँ, मैं शांत स्वरूप हूँ। इस स्मृति को सदा के लिए पक्का कर दें। तो रोज सवेरे उठकर अपने को याद दिलाना, मैं ये देह नहीं हूँ, मैं आत्मा हूँ, मैं पीसफुल हूँ, बहुत प्योर हूँ, बहुत पावरफुल हूँ, मैं भगवान की संतान हूँ। तो आज से आपकी ये होली आपको अलौकिक रंग में रंगने वाली हो जाएगी। थैंक यू वेरी मच। ओम शांति। एक रंग जिसमें हर कोई रंगना चाहता है, एक रंग जिससे कोई कभी छूटना नहीं चाहता, एक रंग जो इतना पक्का है कि उतारे नहीं उतरता, एक रंग जो हमारे हर बिगड़े काज संवार देता है, एक रंग जो हमारा बाहरी रूप रंग तो क्या, हमारे रोम रोम को ही रंग देता है, एक रंग जिस रंग में रंग कर भगवान भी हम पर कुर्बान हो जाता है, एक रंग जो जीवन में हर रंग की मौजूदगी का हमें अनुभव करवाता है। प्यार, निस्वार्थ प्यार, जिसमें सिर्फ देने की ही भावना होती है। प्यार, स्नेह, प्रेम, लव, चाहे कुछ भी कह दो, यह एक ऐसा रंग है जो कि हमारे जीवन को ही महका देता है। यह प्यार सिर्फ एक शब्द नहीं है, यह सत्य है, जीवन का सार है, एक ऐसा रंग है जिसके बिना हमारा जीवन जीवन ही नहीं है। क्योंकि यूं तो हम सालों से होली मनाते आए हैं, खेलते हैं, नाचते हैं, गाते हैं, एक दूसरे पर पिचकारी चलाते हैं, रंग लगाते हैं, रंगों की होली खेलते हैं, फूलों की भी होली खेलते हैं, होली हम जलाते भी हैं, पर यह सब कुछ सिर्फ 1 या 2 दिन तक ही रहता है। उसके बाद तो जैसे जीवन वापस वही आम सा ही हो जाता है, क्योंकि हम आज दिन तक सिर्फ स्थूल रंगों की ही होली खेलते आए हैं। पर क्यों न इस बार हम नए रूप से होली खेलें। तो इस बार खेलते हैं उस प्रेम के रंग की होली, जो प्रेम राधा ने कृष्ण से किया, जो प्रेम भक्त भगवान से करता है, जो प्रेम एक माँ अपने बच्चे से करती है, जो प्रेम एक पिता अपने पुत्र से करता है, जो प्रेम मीरा ने कृष्ण से किया। क्योंकि यही प्रेम भगवान है, भगवान ही प्रेम है, यही प्रेम ज्ञान है, यही ज्ञान प्रेम है, यही प्रेम सत्य है, यही प्रेम एक भाषा है जो हम सबको जोड़ती है, यही प्रेम वो धागा है जो चाहे जितना भी लंबा खिंच जाए वो टूटे नहीं टूटता, यही वो निस्वार्थ देने की भावना है जिसमें कोई गिले शिकवे, शिकायतें, फरियादें, रुकावटें नहीं हैं। यह प्रेम हर सरहद से पार है, इस ही प्रेम में कोई दूरी नहीं है, कहीं कोई देरी नहीं है, कोई समस्या नहीं, कोई प्रश्न नहीं, केवल समाधान है। यही प्रेम वो निरंतर बहती गंगा है जो सबके मन की तपत को शांत करती है। यही प्रेम सुख है, यही प्रेम शक्ति है, यही प्रेम शांति है, यही प्रेम आनंद है, यही प्रेम सतयुग की जननी है, यही प्रेम आत्मा और परमात्मा की महारास है। इस ही प्रेम के रंग से खुद को रंग देना सच्ची होली है, क्योंकि बिना इस रंग के होली मनाई तो क्या बनाई, क्योंकि होली तो प्रेम के रंग के बिना मनाई ही नहीं जा सकती। जहां दिलों में नफरत है, रिश्तों में सरहदें हैं, दायरे हैं,
पुरानी बातों की जहां दीवारें हैं, ऊंच नीच की भावनाएं हैं, तेरा मेरा है। जहां दिलों में दूरियां हैं, वहां भला कौन सा रंग हमारे मन को रंग सकता है? वहां तो होली मनाई ही नहीं जा सकती। जिस दिल में प्रेम है, वही दिल होली है, पावन है। उस ही दिल में इतनी ताकत है कि वो इस पूरी दुनिया को तो क्या, खुद प्यार के सागर भगवान को भी इस रंग में रंगने को मजबूर कर सकता है। तो आइए इस होली, यही एक प्यार के रंग की होली खेलते हैं। सिर्फ एक दिन का त्योहार नहीं, बल्कि अपना जीवन ही एक उत्सव बना लेते हैं। सिर्फ ऐसे ही इन बातों को सुना अनसुना नहीं करते, बल्कि अपने दिल को इतना इस रंग से रंग लेते हैं कि ये सब के लिए एक ठंडी छांव बन जाए, कि जिसमें हर दिल झूम जाए। प्रेम ही प्रेम, प्रेम ही प्रेम चारों ओर हो जाए और यह धरा स्वर्ग बन जाए। तो लेट्स प्ले होली with peace of mind. होली खेल रहे, ओ होली खेल रहे, हाँ हाँ होली खेल रहे बांके बिहारी, आज रंग बरस रहा। खेल रहे बांके बिहारी, आज रंग बरस रहा। और झूम रही दुनिया सारी, और झूम रही दुनिया सारी, और झूम रही, आज रंग बरस रहा। होली खेल रहे, ओ होली खेल रहे, होली होली खेल रहे बांके बिहारी, आज रंग बरस रहा। I'm from Indonesia. Terima kasih. Happy Holi from South Korea. I am from Mexico. Happy Holi from Canada. Happy Holi from Ukraine. Happy Holi from Kazakhstan. That company will color you beautifully. For me, festival Holi is beautiful, is happy. May you always be colored with God's love and light on this special day, and it brings you happiness, love and peace all around in your whole relationship and in your life. To me, it means celebrating our unique specialties, and it's wonderful to be with different cultures and different souls, and within that there's a unity that is quite beautiful. Unity, happiness, and health. This is the festival of colors, the colors of love, Bright colors of Holi. all the divine virtues from God to spread all over the world to all the souls. Happy Holi. Happy Holi. Happy Holi. Be holy. Be yogi. Happy
चाहे किसी भी तरह की कोई भी बात हो, चाहे तन की, चाहे मन की, चाहे धन की, चाहे संबंध संपर्क की, अर्थात कोई भी चीज की कुछ भी बात आ रही है, तो अगर आप बेफिक्र हो, निश्चिंत हो, तब अर्थात आपको परमात्मा बाप पर पूरा निश्चय है। और अगर आप फिक्र करते हो, क्या क्यों करते हो, तो अर्थात परमात्मा प्रति आपके निश्चय में कमी है। प्रभु आपके यूं तो हम सारे पलकों में पलते बच्चे हैं, पर आपको वो बेहद प्यारे जो दिल के सच्चे सच्चे हैं। प्रभु आपके यूं तो हम सारे पलकों में पलते बच्चे हैं, पर आपको वो बेहद प्यारे जो दिल के सच्चे सच्चे हैं। सच्चे दिल पर साहब राजी, हर श्रीमत पर कहे हाँ जी। एक बाबा तू जान कोई वादे के पक्के पक्के हैं। प्रभु आपके यूं तो हम सारे पलकों में पलते बच्चे हैं, पर आपको वो बेहद प्यारे जो दिल के सच्चे सच्चे हैं। आज हर कोई पावरफुल बनना चाहता है, पावरफुल दिखना भी चाहता है, परंतु पावर इस शब्द को हम सिर्फ बाहरी रूप से ही समझते हैं, जबकि ये कोई बाहरी शरीर की, पद की, पोजीशन की पावर की बात नहीं है, अपितु ये है हमारी आंतरिक, हमारी इनर पावर की बात। अर्थात जहां दुनिया बुराइयों के दलदल में फंसती चली जा रही है, वहां अच्छाइयों को यूज करने की पावर। तो पावर है
अपने अंदर की डार्क एनर्जी को अपने अंदर की लाइट एनर्जी से खत्म करने की, अपने अंदर के रावण को खत्म कर राम को जागृत करने की। इसीलिए पावर बात बात में रोने, बिलखने, छोटी छोटी बातों में डिस्टर्ब होने में नहीं, बल्कि हर हाल में खुश रहने में है। पावर शिकायतें, कंप्लेंट्स करने में नहीं, बल्कि शुक्रिया करने, थैंकफुल रहने में है। पावर नुक्स निकालने में नहीं, बल्कि जिंदगी का लुत्फ उठाने में है। पावर इच्छाओं और कामनाओं में नहीं, हमारे शुद्ध भाव और भावना में है। पावर एक्सपेक्टेशंस में नहीं, एक्सेप्टेंस में है। पावर कोई गिला शिकवा रखने में नहीं, बल्कि क्षमा करने में है। असली पावर हमारे स्टेबल मन की स्थिति में है, सरल, सहज और संतुष्ट रहने में है। असली पावर इस ज्ञान में नहीं, बल्कि इस ज्ञान को प्रैक्टिकली अपने जीवन में यूज करने में है। असली पावर दूसरों को कंट्रोल करने में नहीं, बल्कि स्वयं को, अपने मन और बुद्धि को कंट्रोल करने में है। प्रभु कितनी सुंदर रचना तेरी, प्रभु कितनी सुंदर रचना तेरी, कहते हैं जिसे प्रकृति। कितनी सुंदर रचना तेरी, कहते हैं जिसे प्रकृति। मन भावन है नीर गगन, अगन पवन और धरती। प्रभु कितनी सुंदर रचना तेरी, कहते हैं जिसे प्रकृति। मन भावन है नीर गगन, अगन पवन और धरती। प्रभु कितनी सुंदर रचना तेरी। अपने जीवन को सहज करने का एक ही साधन है कि हम मन बुद्धि से परमात्मा प्रति समर्पण हों, तेरा तेरा कर दें। हर समय मन बुद्धि के अंदर बिठा लें कि सब कुछ तेरा, सब कुछ तेरा, सब कुछ तेरा। न मैं कुछ हूं, न मेरा कुछ है, तू ही सब कुछ है और तेरा ही सब कुछ है। प्रभु तेरे रंग में हम रंग ऐसे, हमें लगता है कि रहे, हमें लगता है कि रहे हम संग सदा जैसे।
जो निश्चय बुद्धि होगा वो परमात्म श्रीमत पर न चले, ऐसा हो नहीं सकता। परंतु अगर निश्चय में कमी आई तो श्रीमत की पालना में भी कमी आ जाएगी, क्योंकि जितना % निश्चय उतनी % श्रीमत की पालना, और जितनी % पालना उतना % हमारा भाग्य बनता है, क्योंकि इस समय हमारी कमाई ही परमात्मा बाप की श्रीमत की पालना से है। प्रेम से बस दो घड़ी प्रभु का ध्यान कीजिए, अपनी अंतर आत्मा को शांति से भर लीजिए, शांति से भर लीजिए। मानव जीवन में जैसे सत्कर्म का ज्ञान जरूरी है, हर कर्म से पहले प्यारे प्रभु का वैसे ध्यान जरूरी है। अपने दिल के दामन को आनंद से भर लीजिए, आनंद से भर लीजिए, प्रेम से बस दो घड़ी। जब जब होए धर्म की हानि, बाढ़े असुर अधम अभिमानी, तब तब धरे प्रभु विपुल शरीरा। ऐसे समय पर परमात्मा साधारण रूप और विशेष असाधारण रूप धारण कर सज्जनों की रक्षा करते हैं और राक्षसों का विनाश होता है। राक्षसों का यही गीता में भी है, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम धर्मस्य तदात्मानं सृजामि हम। तो परमात्मा के अवतरण की यादगार है, और आसुरी वृत्ति अहंकार उसका विनाश है। धोखा छल कपट उसको भस्म करने की ये यादगार है। शक्तियों से है सुशोभित सर्वशक्तिमान, लुटा रहा है वो वरदाता वरदानों की खान। आओ झोलियां भर के जाओ, अपना जीवन सफल बनाओ। Receiving